हाय किड्स, आज हम सीखेंगे पक्षियों के नाम किड्स, जिसके बारे में लिखना पढ़ना दोनों सीखेंगे। किड्स सबसे पहले कलर का नाम जानेंगे। लाइट ग्रीन कलर, येलो कलर, पिंक कलर, वायलेट कलर, सिल्वर कलर, रेड कलर, ब्राउन कलर। किड्स हम स्टार्ट करते हैं, लिखना पढ़ना साथ में। CUCKO, कुको, कुको मीन्स कोयल। रेड कलर CROW, क्रो, क्रो मीन्स कौवा। पिंक कलर SWAN, स्वान, स्वान मीन्स हंस। लाइट ग्रीन कलर OSTRICH, ऑस्ट्रिच मीन्स होता है शुतुरमुर्ग। वायलेट कलर SPARROW, स्पैरो, स्पैरो मीन्स गौरैया। सिल्वर कलर PEAN, पेहन मीन्स होता है मॉर्निंग। येलो कलर CRANE, क्रेन, क्रेन मीन्स सारस। रेड कलर PENGUIN, पेंगुइन मीन्स होता है पेंगुइन। पिंक कलर EAGLE, एग्ले, एग्ले मीन्स गरुड़। वायलेट कलर BAT, बैट, बैट मीन्स चमगादड़। किड्स चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय किड्स।